भारत में कृषि जनगणना कितने वर्ष के अंतराल पर किया जाता है? 5 वर्ष। हम्पी किस नदी के किनारे अवस्थित है? तुंगभद्रा। भारत के निर्विरोध चुने गए राष्ट्रपति थे नीलम संजीव रेड्डी। आनुवंशिकी किसके अध्ययन से संबंधित है? वंशानुगति। सूर्य से निकटतम दूरी पर स्थित कौन ग्रह है? बुध। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? असम। भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर स्थित है? सतलज। भारत का सबसे बड़ा नदी बांध कौन है? हीराकुंड बांध। सऊदी अरब की मुद्रा का क्या नाम है? रियाल। पीलिया रोग में मानव शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? यकृत।